मेरे लिए क्या गिफ्ट लाए? वही जिसकी तुम हमेशा जिद करती रहती हो। वाओ, बर्ड! मुझे तो एक बर्ड ही चाहिए थी। पापा, ये बर्ड पिंजरे में बहुत उदास दिख रहा है। इसकी दुनिया इस पिंजरे में नहीं, खुले आसमान में है। चलो इसे आजाद करते हैं। अब दूसरी सिटी में सिर्फ 100 टावर और बचे हैं। यार, इस सिटी में तो कितना पॉल्यूशन है, यहाँ तो सांस भी लेना मुश्किल हो गया है। चिड़ैया नन्ही सी चिड़िया अंगना में फिर आ जा रे। अंधियारा है घना और लहू से सना, किरणों के तिनके से चुन के अंगना में फिर आ जा रे। देखो हम इंसानों ने क्या कर दिया। हमारी गलतियों का परिणाम इन पक्षियों को भुगतना पड़ रहा है। सोचा नहीं तू जो उड़ जाएगी, ये ज़मीं तेरे बिन सूनी रह जाएगी। किसके दम पे सजेगा मेरा अंगना। गोरी चिड़ैया नन्ही सी चिड़िया अंगना में फिर